अस्सलाम वालेकुम। ये पीसीबी आई जी फैसलाबाद से हमें रिपेयरिंग के लिए भेजी भाई कासिम साहब ने, तो खोल खोल के देखते हैं अभी लाइन। तो इसमें एक मिनट ई 6 का एरर उन्होंने बताया कि ई 6 एरर खोलें लाइन जिसका स्क्रू बंद। तो ये खोल लीजिए हमने पीसीबी इनकी। तो इसको अब करते हैं रिपेयर, देखते हैं कि इसमें क्या मसला है, क्या प्रॉब्लम है, क्या इसमें क्या कुछ है। इसको अभी खोलते हैं जी। तो ये हमने दिया जी खोल इसे। तो यहाँ पे खोलना पड़ेगा अब यहाँ से हमें। इसमें ना खोल इसलिए यहाँ हूं मैं, आपका टाइम आप सोचेंगे कि टाइम जाया कर रहे हैं हमारा। इसमें इसलिए खो रहा हूँ कि उन्होंने बोला कि ये एक दो जगह से उन्होंने रिपेयर करवाई है, तो इसलिए इसमें मैं बड़े इत्यास से खोल रहा हूँ, क्योंकि सामने है ये मसला ना हो कि बाद में हमें ये मसला बन जाता है। उन्होंने कहा ना ये क्या है तो वो क्या है। देखें कुछ स्क्रू लगा हुआ है एक सारे। निकालेंगे इसके बाद तो ये निकालें इसको ये ले जी। काम हुआ पड़ा है इसका, बड़े अच्छे तरीके से किया हुआ है उन्होंने। क्या बात है जी। देखें जी अब आपको भी दिखाता हूँ, उम्मीद है कि आपको नजर आ गया होगा। जो होता है काम वही होता है। ये देखें जी इसका कितनी अच्छे तरीके से, बहुत ही एहतियात से, बहुत ही ख्याल से, बहुत ही तरीके से बेड़ा गर्क किया है माशाल्लाह। क्योंकि देखें आज तक, अच्छा मुझे ये चीज आज तक नहीं समझ आई। हमारे पास हर तरह की पीसीबी आई है, हर तरह की रिपेयर करते हैं, हजारों कर ली, हजारों की तादाद में मेरी वीडियो पड़ी है फेसबुक पे, टिकटॉक पे, ट्विटर पे, और भी हर प्लेटफॉर्म पे पड़ी है। मेरा ख्याल 10,000 से ज्यादा वीडियो होगी। तो इतनी पीसीबी की है तो वीडियो बनी है, इतना काम किया है तो वीडियो बनी है। फिर भी ये देखें हर एक की वीडियो नहीं बन सकी। हर एक की नहीं बना सकते ना वीडियो, ये नहीं जरूरी कि हर एक की हम वीडियो बना दें। तो कभी भी इस तरह का काम, इस तरह का कभी, ये देखें आज तक ये काम जो हुआ हुआ ना, ये देखें कितना नीट एंड क्लीन तरीके से उन्होंने इसको ये सारा स्क्रैच किया है। कोई जगह नहीं छोड़ी इसकी कि चलो यार एक जगह छोड़ दें, इस एक जगह को माफी दे दें। कोई भी ऐसी जगह है जो छोड़ी नहीं है। इसको सारा टोटली तौर पर स्क्रैच कर दिया है। बाकी अगर हम दूसरी तरफ देखें, तो इस तरफ देखेंगे तो यहाँ पे ये देखें, इस एक अगर मेन चीज देखें ना, ये हर चीज की एक रीजन होती है, सोचने वाली बात है। अगर इसको मिसाल के तौर पर रेस्ट लगी या कुछ चीज ऐसी हो गई है, तो इस तरफ ये कोई अलग जगह पड़ी सी ये वाली चीज, तो यहाँ पे इसको कुछ नहीं हुआ। ठीक है, देखें ये बिल्कुल नीट एंड क्लीन है, ऐसे कुछ भी नहीं है, बिल्कुल 100%। ये देखें हर चीज इसकी बिल्कुल क्लीन है। तो इधर इसको क्या हो गया है कि इधर आके यहाँ से उन्होंने सारी स्क्रैच कर दी। हालांकि यहाँ तक कि ये चीजें भी अभी इसकी क्लीन है, ये भी नहीं खराब हुई। तो इसके इसमें क्या ऐसी ऐसी लॉजिक हुई कि इसको यार दुख होता है जब ये काम ऐसा होता है ना, मुझे बड़ा दुख होता है इन लोगों से। तो लाएं जी, दिखाएं जरा मुझे, बड़ा यार दुख की बात है। इसकी चेक करनी, ये लगा क्या लगा हुआ है, 3.3 का रेगुलेटर, आईसी रेगुलेटर लगा हुआ। इसको आपने, इसकी जो इनपुट है यहाँ पे आती है, उसको चेक करें, उसके ओहम चेक करें कहाँ पे लगाया, ठीक हो गया। अब इसको चेक करें, सबसे पहले फर्स्ट पे ये चीज चेक करें, इसको वोल्टेज नहीं देनी हमने। छोड़े छोड़े छोड़े, इस पे कर लेते हैं। ये देखो ये लगा हुआ है, इस पे चेक करें। ये देखिए यहाँ पे, ठीक है जी। इसको लगाएं, मदर मोड पे लगाएं जरा, लगा दिए। ये कैपेसिटर नहीं चार्ज, इसका पता क्या हुआ भला, इसको बताएं। मेन मैक्रो प्रोसेसर भाई कासिम साहब, इसका आपको ये मैं वीडियो देख लें आप।
ये मेन मैक्रो प्रोसेसर इसका जल गया है। तो इसमें आप ये देख सकते हैं यहाँ पे मेन मैक्रो प्रोसेसर इसका जल गया कासम भाई। हमने ना वोल्टेज दिए ना इसको कुछ किया, डायरेक्ट चेक कर लिया है। तो अब इसी जो भी है, अब आपके सामने कस्टमर को जरूर कॉल करेंगे। मैं अभी कॉल लगा रहा हूँ कस्टमर को, जो ही उठाते हैं तो क्या मैं उसी वक्त इसको ना मैक पे डाल देता हूँ। तो उनको बताना बिल्कुल जरूरी है कि इसमें हुआ क्या है। तो ये कॉल जा रही है, अभी उठाते हैं जी। मैं आपको बात सुनने आप उनकी। जी अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। सर कौन सा बोल रहे जी, कहाँ से? जी फैसलाबाद तो मोहम्मद कासिम। सर कासिम भाई, आपकी पीसीबी आई थी, हमें रिपेयरिंग होने के लिए भेजी थी, आपने रिपेयरिंग करने के लिए फैसलाबाद पे जो भेजी थी। बिल्कुल वो भाई इस तरह हुआ है कि उसका जो है ना मेन मैक्रो प्रोसेसर किसने ऊपर से सारे ऐसे जैसे कोई प्राइमरी पेपर लेके बंदा छीलता ना, इस तरह छील दी सारी पीसीबी और उसका मैक्रो प्रोसेसर डेड है सर। वो पीसीबी रिपेयर नहीं हो सकती। लेकिन कंडीशन वाइज आपका जो है ना पीसीबी ऊपर से दूसरी साइड से ऐसे है बिल्कुल जैसे डब्बे से निकली, इस तरह कंडीशन है उसकी। लेकिन अंदर दूसरी साइड से पता नहीं क्यों उन्होंने सारी बिल्कुल छील दी है, तो सारी उसको स्क्रैच कर दिया। बस ये फैसलाबाद में से रिपेयर करवाइए पहले जी। अच्छा जी। और हमें तो पता नहीं कि वो क्या करते रहते हैं पीछे जाके। तो बस ये नीम 3-15 जान वाली बात है जी। ठीक हो गया। ये इसका देखेंगे अगर कोई हल हो सकता है। नहीं सर, इसका कोई हल नहीं है। उसने एक तो पहली चीज पता कि ऐसे स्क्रैच नहीं करते इस तरह कभी भी पीसीबी को ऊपर से। हमने तो पूरी जिंदगी से इतना अर्सा हो गया काम करते हो, मेरी इतनी वीडियो पड़ी है। इस कंडीशन की पीसीबी आती है कि बंदा कहता है हम तो उसको भी बिल्कुल क्लीन ऐसे कर देते जैसे डब्बे से निकली है। ठीक है, नई कंपनी ने अभी भेजी है। तो ठीक है भाई, शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया जनाब, खुदा हाफिज। तो ये सुन लिया, आगे उनको मैंने खुद ब्रेक लगा दिया क्योंकि पता है, क्योंकि कस्टमर ने अब उसने बताना था ये की किसने है। तो मैं नहीं चाहता कि किसी बंदे की भी मसला ख़राब होता है। इस तरह दुकानदारी होती है हर किसी की। लेकिन अगर बस ये स्पेशल कह देता हूँ मैं, यहाँ पे ना कभी भी ऐसे काम नहीं होता। हमें भेज दें इसको, जो कुछ भी है हमें भेज दें, हम आपको इसी तरह साफ कर देंगे जैसे इसको कभी हाथ ही नहीं लगा। ये जो उन्होंने ये किया ना, इसका बेड़ा गर्क किया, ऐसे किया। ये देखें, ये जो बेड़ा गर्क ऐसे किया ना, अगर हमें ये आ जाती ना, हमारे इधर आ जाती, मुझे मुझे भेज देते, तो मैंने दोबारा इसी तरह इसको कर देना था। जैसे इस वाली ये वाली साइड है ना इसकी क्लीन है, हमने इसी तरह इसको क्लीन कर देना था। जितनी मर्जी इसको रेस्ट लगी हुई है, जो मर्जी है, लेकिन उसको स्क्रैच ना हुआ हो, किसी ने किया हो, तो हम दोबारा इसी तरह इसको कर देंगे जैसे बिल्कुल नई है। तो बस शुक्रिया जी। वीडियो का क्या इसको क्या करें तो क्या ना करें, खुदा हाफिज जी। इसके साथ ही जो होना था उन्होंने कर दिया बड़े अच्छे तरीके से। तो ये है कि अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो ये मेरा नंबर है भाई, हम पे से रब्ता किया करें, इंशाल्लाह आपका काम नीट एंड क्लीन और अच्छा और बेहतरीन कर दूंगा। शुक्रिया जी। काम सीखना है तब भी रब्ता कर सकते हैं। तो खुदा हाफिज जी। वालेकुम जी। वालेकुम ये पीसीबी रिपेयर करवाने आए थे ये हमसे भाई। तो हाँ जी जी भाई, कहाँ से आए हैं अपना जरा? जी मैं पाकपतन से आया हूँ और बाबर भाई का यूट्यूब के ऊपर मैंने वीडियो देखी थी और इन्होंने कहा था कि 24/7 इनकी सर्विस अवेलेबल है, तो आप जब कभी भी आ सकते हैं। तो मैं इधर आया और अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने कुछ टाइम पे ही ये मेरी पीसीबी ग्रीक किट सेट कर दी बिल्कुल। और इसके अलावा मैं किट इससे पहले साहिवाल भी लेके जा चुका हूँ, उकाड़ा शहर भी लेके जा चुका थोड़ा हूँ लॉर्ड। और वहाँ पे जाके जो किट है वो सॉल्व नहीं हो सकी थी, तो मुझे दोबारा नई लेनी पड़ी थी। ये उसमें कुछ फॉल्ट आए थे, लेकिन इन्होंने इसको चंद सेकंड में इसका फॉल्ट निकलवा के इसको मुझे रिपेयर कर दिया है और मैं इनसे टोटली सेटिस्फाइड हूँ। और माशाल्लाह से इनका इस साइड पे बड़ा स्ट्रॉन्ग एक बैकअप है। तो मैं आप सबको यही कॉम्प्रोमाइज़ करूँगा कि आप इस साइड पे आएँ इनके पास और जो कुछ भी इशू है वो इनसे सॉल्व करवाएं। और ये बिल्कुल बेस्ट, मतलब कि ना ज़्यादा रेट ले रहे हैं प्राइस में, ये मैं रिपेयर करने पे ज़्यादा चार्जेस लगा रहे हैं या कुछ, और बहुत अच्छी तरह से ये बिल्कुल ठीक करके दे रहे हैं। तो आप सब यहाँ पे ज़रूर आइए। शुक्रिया जी, खुदा हाफिज, बहुत शुक्रिया जी आपका। नहीं जनाब, ओके हो गई आपकी पीसीबी। जी अलहम्दुलिल्लाह।